हेलो दोस्तों, एफ्टर प्रीवियस चैनल पे आपका स्वागत है। आज मैं ये वीडियो में आपको बताऊंगा, ये टीसी गेम सॉफ्टवेयर है। ये सॉफ्टवेयर यूज़ करके हमका फ़ोन का अंदर जो भी गेम्स हैं, हमको हमारा स्क्रीन जो कंप्यूटर की तरफ से ट्रांसफ़र करके कंप्यूटर का कीबोर्ड और माउस यूज़ करके गेम खेल सकते हैं। ये वीडियो में मैं आपको बताऊँगा जो फ़ोन का अंदर जो ऑडियो है, कैसे आपको ये मतलब हमारा पीसी का अंदर ले सकते हैं। देखो, हम इधर बीजी में ओपन कर रहे हैं, बड़ा स्क्रीन पे रखा है। अगर एक बात सुनो आप, एक बार पीसी के अंदर इसका साउंड लिया तो आपका फ़ोन के अंदर आपको म्यूट कर सकते हैं, नहीं तो हमको अच्छा नहीं होगा, क्योंकि फ़ोन के अंदर एक साउंड है, पीसी के अंदर दूसरा साउंड है। अच्छा नहीं है। ये थोड़ा लेटेंसी है, मतलब आधा सेकंड की, हाफ सेकंड की लेटेंसी है इस पर। मतलब फायर करने के बाद एक आधा सेकंड लेता है इसका अंदर साउंड आने के लिए। सुनो, अभी हमारा गेम ओपन हुआ है, स्टार्ट किया, कोई साउंड नहीं आया ना। देखो इधर कोई साउंड नहीं आया। कैसे साउंड लेता है, देखो इधर एक ऑप्शन है साउंड सेटिंग, ये नीचे होगा। मैं इधर से बाकी सभी सेटिंग्स को हाइड किया, इसलिए ये ऊपर आ गया। इधर क्लिक करना, देखो क्लिक किया। इसके बाद इधर ऑडियो ट्रांसमिशन सपोर्ट एंड्रॉइड 10 के ऊपर, मतलब अभी आजकल जो फ़ोन आ रहे हैं सभी एंड्रॉइड 10 के ऊपर है, इसलिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम इस पर एंड्रॉइड ऑडियो ट्रांसमिशन लेता है। ओके, अभी हमको फ़ोन का अंदर एक पॉपअप आएगा, आपको क्लोज करके बताऊंगा जो मैंने। देख ऐसे आएगा, स्टार्ट रिकॉर्डिंग और कास्टिंग। स्टार्ट नाउ करो। अभी साउंड आ गया, सुना है ना। इसके बाद ये क्लोज करो, अभी साउंड आ गया। देखो, अभी मैं इधर से फायर करके आपको बताऊंगा। देखो आ, ओ माइन्यूट डिफरेंस है, ज़्यादा कुछ नहीं है, देख लिया। ये तरीके से आपको आपका पीसी के अंदर साउंड लेके आ सकते हैं। ओके दोस्तों, आज से मैंने शुरू कर रहा हूँ टीसी गेम्स की थोड़ा मतलब ट्यूटोरियल वीडियो आपको लेके देने के लिए। अपने सब्सक्राइब करना, दूसरा फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करो। मैंने बहुत साल एमुलेटर पे खेल रहा था, लेकिन बीजीएमआई अभी गेम लूप पे नहीं आता है ना, इसलिए मैं नहीं खेलता है। दूसरी बात है जो हमारा ब्लू स्टैक, उस पर भी खेलता है, लेकिन उस पर खेलने के टाइम थोड़ा लैग होता है मेरा सिस्टम। थोड़ा नहीं, एक बहुत ही लैग होता है। नहीं यार, ओके, इसलिए मैंने ये यूज़ कर रहा हूँ। देखो, मैंने मेरा फ़ोन के अंदर देखता है, क्योंकि इसका अंदर मैंने अभी लिया है उतना ये अच्छा क्वालिटी नहीं है ज़्यादा। देखो थोड़ा ब्लर है, देख लिया ना, इसलिए मैंने फ़ोन के अंदर देखिए खेलता है, क्योंकि ये पेड वर्जन नहीं है, मतलब वीआईपी वर्जन नहीं है, इसलिए हमको इधर जो सेटिंग्स है वो देखेगा इधर। वीडियो में इतना क्वालिटी मिलता है 480, चाहे तो 720p नहीं मिलेगा, 640 मिलता है। मैंने फ़ोन के अंदर देख रहा है, इसलिए मैं ये छोड़ दिया। ठीक है दोस्तों, सभी को ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दें, आपको कुछ डाउट है तो कमेंट में कमेंट कर सकते हैं। ठीक है, दूसरा वीडियो में मिलने तक टाटा, बाय बाय।